बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा अफ़गानी गोश्त की रेसिपी। ये रेसिपी बड़ी ही टेस्टी और हेल्दी है, आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुंचती रहे। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सारी चीज़ें मैंने पहले से तैयार करके रख ली हैं। तो हांडी को चूल्हे पे चढ़ाते हैं। सबसे पहले हांडी में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। कुकिंग ऑयल मैंने 1 प्याली लिया है। अब इसमें गोश्त ऐड करेंगे और गोश्त को फ्राई कर लेंगे। मैंने मटन लिया है 1 किलो। गोश्त को अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। गोश्त अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करते हैं। 1 खाने का चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट, 4 सब्ज़ मिर्चें कटी हुई, 1 चाय का चमचा काली मिर्च पाउडर, 1 खाने का चमचा धनिया पाउडर, 1 चाय का चमचा लाल मिर्च पाउडर, 1 चाय का चमचा हल्दी पाउडर और नमक हस्बे ज़रूरत से भी ऐड कर देंगे। और इन सब को अच्छी तरह भून लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह भून चुकी हैं। अब 2 गिलास पानी ऐड करेंगे। अब ढकना लगाकर गोश्त को तब तक पकाएंगे जब तक गोश्त गल नहीं जाता। गोश्त को गलते हुए 20 मिनट हो चुके हैं। तो अब चेक कर लेते हैं। पानी भी खुश्क हो चुका है और गोश्त भी अच्छी तरह गल चुका है। तो अब बाकी की चीज़ें भी इसमें ऐड करेंगे। आलू 4 अदद लिए हैं, मैंने बॉयल कर लिए हैं और इस शेप में कटिंग कर लिए हैं। प्याज 3 अदद लिए हैं, इन्हें भी मोटा मोटा कटिंग कर लिया है। टमाटर भी 4 अदद लिए हैं, इन्हें भी मोटा कटिंग कर लिया है। और 2 खाने के चमचे सब्ज़ धनिया ऐड करके इसे 5 मिनट और मज़ीद पका लेंगे। मज़ीद पकते हुए 5 मिनट हो चुके हैं। तो अब चेक कर लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह
अफगानी गोश्त तैयार है, तो अब डिश आउट करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी ज़बरदस्त अफगानी गोश्त की रेसिपी तैयार है। बहुत ही हेल्दी और लजीज रेसिपी तैयार हुई है, तो आप लोग भी ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुंचती रहे। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।